स्पेशल मॉर्निंग टी फॉर कफ। 1 गिलास पानी लीजिए, थोड़ा कूटा हुआ अदरक इसमें डालिए, तुलसी, काली मिर्च, दालचीनी पाउडर, कुटी इलायची, कुटी हुई 2 लौंग, थोड़ी अजवाइन। अब इसमें चाय की पत्ती डालिए और इसको ढक्कन से ढककर बॉईल कीजिए। अब अच्छे से पकने के बाद इसमें थोड़ा सा गुड़ डालिए। गुड़ की जगह आप इसमें शहद या चीनी भी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। अब लास्ट में गैस बंद करिए और नींबू लीजिए और उसको इसमें निचोड़ दीजिए। अब इसको छानिए, लीजिए, आपकी चाय तैयार।